बताएं रजत आज का शेयर कौन सा है? बिल्कुल शारदा क्रॉप कैम इस काउंटर पर नजर रखें, क्योंकि आज केमिकल शेयर्स फिर से कहीं ना कहीं लाइमलाइट में आते हुए नजर आए हैं, और जो एग्री केमिकल शेयर्स हैं वहाँ तो पकड़ और मजबूत होती हुई नजर आ रही है। मैं समझता हूँ कि 432 इस महीने के हाई जो है वो हो सकता है कि दोबारा से टेस्ट करने की कोशिश करें ये पर्टिकुलर शेयर, और 432 तक आसानी तक पहुँच सकता है। 408 के आसपास 410 के आसपास आपको एक स्टॉप लॉस लगाना होगा। देखिए डेल We have gathered here today to make a very important announcement on behalf of ICICI Bank. We are today announcing that ICICI Bank has undertaken a program to transform 100 villages into ICICI digital villages in 100 days. I think this is the largest of its kind village promotion program in the country, because this encompasses digitization of transactions and commercial activities in the villages. It includes vocational training and formation of sustainable livelihood groups in the villages. And then, of course, it includes providing credit facility to help villagers earn a sustainable livelihood. You know, as you would know, that ICICI had, in a way, transformed a village called Akodra in Gujarat as the first digital village in the country. And this ambitious project that we are taking up now is inspired by the success of this India's first digital village, which was created by ICICI Bank at Akodra in Sabarkantha district in Gujarat last year. I think this announcement is a part of the bank's continuing efforts to provide a digital ecosystem across the country, including rural areas. Especially given the wake of this demonetization, we think that this is really the way to go. Digitization is the way to go for the country, and we want to give a special focus to rural areas in this digitization drive. As I said, ICICI Bank continues to be a catalyst to accelerate development in our country, and we strongly feel that technology can play a very important role in putting this development on a fast lane. The success of Akodra motivates us to scale up this initiative in a big way, and we will now convert 100 villages across the country into digital villages. We will create a cashless ecosystem in these villages. We will provide vocational training, and we will provide credit linkages. So if I were to just elaborate on this program, this entire program will have three dimensions. The first dimension is to enhance the access to seamless and digital banking. And to do so, we will do various things. We will use tablet-based banking and Aadhaar-based eKYC to help villagers open bank accounts in a few hours without having to submit physical documents. Of course, needless to say that they will be linked to Aadhaar, they will enable direct transfer of government benefits into these accounts, and we will have dedicated branches and ATMs to service these accounts. But not just that, we will provide the unique SMS and USSD-based mobile services, which will facilitate the villagers to transfer funds, to receive alerts, statements, make payments. As we have done in Akodra, the SMS banking will be available in regional languages as well to enable the villagers to actually use this basic mobile phone. What is very important is that we will create a cashless digital payment economic system for the predominant commercial activity in these villages. So, for example, at Akodra, what we have created is an end-to-end measuring, tracking and payment solution for the milk... तो ऐसे ऐसे बैंक के कॉन कॉल आप सुन रहे थे। दरअसल गांव के में डिजिटाइजेशन को लेकर खास फोकस यहां पर ऐसे ऐसे बैंक है, जिसमें उन्होंने कहा कि अगले 100 दिनों में 100 गांव को डिजिटल गांव में बदलने पर उनका जोर रहेगा। हालांकि अगर स्टॉक हम देखें तो 2% नीचे अभी ट्रेड कर रहा है 255 के लेवल्स पर। लेकिन आज के जो मूवर्स हैं उन पर अगर ध्यान दें मिड कैप स्मॉल कैप स्पेस से, तो ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं लिकर स्टॉक्स की, कुछ और शेयर्स जहां पर अच्छा रुझान देखा गया तो छोटे सीमेंट शेयर्स में अच्छा रुझान दिखा है। एक स्टॉक आप देखिए सागर सीमेंट, हालांकि ये स्टॉक खबरों में था, 16% ऊपर ही ट्रेड कर रहा है 719 के लेवल पर। एक आप देखिए प्रतिभा इंडस्ट्रीज, 16% का मूव है यहां भी, 12 रुपये का लेवल अभी देखा जा रहा है।
कुछ और परफॉर्मर्स को देखें जो कि दिन के ऊपरी स्तरों पर ट्रेड कर रहे हैं, तो छोटे फार्मा स्टॉक्स में भी बाइंग इंटरेस्ट देखे गए। दो स्टॉक्स आप देख लीजिए, एक तो वीनस रेमेडीज और दूसरा आरपीजी लाइफ साइंसेज। यहाँ भी रुझान जो है वो पॉजिटिव ही रहा है आज के सेशन में। राजेश, दो ट्रेड्स जो आप रेकमेंड करना चाहेंगे हमारे व्यूअर्स को कैसे लिहाज से? देखिए, दो कॉल है यहाँ पे जहाँ पे बाय रिकमेंडेशन है, इसमें से एक रहेगा वोल्टास। करंटली इट इज़ अबाउट दैट 300 लेवल विच इज एक्सट्रीमली ओवरसोल्ड लेवल, और यहाँ से एक अच्छा पुल बैक हम एक्सपेक्ट करते हैं। वन कैन गो लॉन्ग इन वोल्टास विद अ स्टॉप लॉस ऑफ 297, टारगेट 324 का रहेगा। सेकंड बाय कॉल रहेगा एक्सिस बैंक पे, इट इज़ एट इट्स 200 वीकली सपोर्ट लेवल विच इज समवेयर नियर 465। इट्स एन आइडियल लेवल टू गो लॉन्ग इन एक्सिस बैंक विद अ स्टॉप लॉस ऑफ 455 एंड योर टारगेट विल बी 520। गौरव, एक डेरिवेटिव का ट्रेड देखिए हुआ है ICIL यानी कि इंडो काउंट, ये कुछ दिन पहले ही शामिल हुआ था और उस समय इसकी वैल्यूएशन को लेकर कुछ एक प्रॉब्लम्स चल रही थी, लेकिन आज ये शेयर 8% की बढ़त के साथ ट्रेड कर रहा है, ऑलमोस्ट दिन का उच्चतम स्तर है। बिल्डअप भी अच्छा है, 21% का OI है। क्या एक बार BTST इसको भी कन्वर्ट करके जा सकते हैं क्या, इंडो काउंट को? देखिए, मुझे इसमें ऑनेस्टली इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, मोमेंटम ऑलरेडी आ चुका है, तो यहाँ पे इसको एक बार अवॉइड करना चाहिए। ठीक है, वैसे आपके रिकमेंडेशन क्या है? मेरे अगर आज के लिए जो रिकमेंडेशन होंगे वो उसमें स्टॉक्स में एक है सेल लुपिन का, 1520 का स्टॉप लॉस, 1450 का टारगेट। इसमें हमने देखा है बार बार 1520 से 30 के बीच में अच्छे खासे शॉर्ट्स बनते हैं। बाय में है कैन इंडिया, अच्छे लॉन्ग्स बने हैं, 245 का स्टॉप लॉस, 260 का टारगेट, और इंडिया पर हाउसिंग फिनांस एक अच्छा लग रहा है जहाँ पे आप 700 के स्टॉप लॉस से बाय कर सकते हैं, 735 का टारगेट। जी, एक बार IT स्टॉक्स को देख लेते हैं और रुपए के भी अपडेट आपको दे देते हैं। रुपए आज खुला तो मजबूत था 4 से 5 पैसे की मजबूती के साथ, लेकिन वो मजबूती होल्ड नहीं कर पाया और अब दिन के निचले स्तरों पर ही भारतीय रुपया ट्रेड कर रहा है, 68.73 के आसपास अभी रुपया कामकाज कर रहा है। और IT स्टॉक्स आप देखिए, सुबह खुले कमजोर थे लेकिन जैसे जैसे रुपया कमजोर हुआ वैसे वैसे ये स्टॉक्स ऊपर आए। इन्फोसिस अभी डेहाई पर आ चुका है, विप्रो अभी भी दबाव में, लेकिन आप मिड कैप और स्मॉल कैप IT स्टॉक्स को देखिए, जेन टेक्नोलॉजीज, एक्सिकेट्स इंजीनियरिंग, यहाँ पर रुझान ज्यादा है ट्रेडर्स की और इन्वेस्टर्स की ओर से, 5 से 10% तक का मूव इन सभी शेयरों में देखा जा रहा है। धर्मेश, ये IT शेयर्स पर अभी आप क्या कर रहे हैं? रुपए की जो डेप्रिसिएशन है वो क्या सही मायने में इनके अर्निंग्स को इम्पैक्ट करेगी पॉजिटिवली, या फिर ऑलरेडी जो इतने कंसर्न्स हैं, क्लाइंट इश्यूज हैं, ऑर्डर डिलेज के कंसर्न्स हैं, BFSI सेगमेंट के कंसर्न्स हैं, वो हावी रहेंगे आने वाले क्वार्टर्स में भी? आई थिंक मार्केट परफॉर्मर रहेंगे यहाँ से IT सेक्टर पूरा का पूरा। इसमें जो डिजिटाइजेशन की तरफ जा रहे हैं छोटी छोटी कंपनीज, जिसके पर मेरे ख्याल से बहुत कम लोगों का ध्यान भी होगा, उसमें रिस्क रिवॉर्ड थोड़ा सा मैंने वो ज़्यादा रिस्की हो जाता है कॉल, जैसे इंटेंस टेक्नोलॉजी है, इट्स अराउंड 84-85, क्विक हिल है, ये जो मैंने पर्टिकुलरली अगेन वायरस सिस्टम के सामने जो वायरसेस के सामने जो काम करती कंपनीज है, और डिजिटाइजेशन को लेकर के जिस जो कंपनीज काम कर रही है वैसे में मेरा ध्यान ज़्यादा रहेगा। जहाँ तक इन्फोसिस, TCS, ये जो लार्ज कैप कंपनीज है ये मार्केट परफॉर्मर रहेगी, और ये लोग मोस्ट प्रोबेबली तो ऑलवेज हेज होते हैं, माने चाहे वो रुपया 68 हो या 72 हो डॉलर के सामने, लेकिन ये दे आर ऑलवेज हेज्ड, तो उसका कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा बेनिफिट इनको मिलता नहीं है। ठीक है, एक मोमेंटम में एक रीज़न बन जाता है उसको चलने का, लेकिन ये मार्केट परफॉर्मर से ज्यादा कुछ आई एम नॉट एक्सपेक्टिंग मच फ्रॉम द लार्ज कैप कंपनीज सो फार IT सेक्टर इज कंसर्न्ड। ठीक है, एक शेयर है उजास एनर्जी, ये ऑलमोस्ट अभी सर्किट पे ही है, आज सुबह ही इसमें सर्किट लग गया था और उसके बाद अभी भी ये सर्किट पे ही बना हुआ है। दूसरा एक शेयर देखिए जिसके आज नंबर्स आए हैं वो है यूफ्लेक्स का, और ये शेयर करीब 7-7.5% की मजबूती के साथ इस समय ट्रेड कर रहा है। एक बार राजेश, यूफ्लेक्स आज पोस्ट रिजल्ट एक अच्छा मोमेंटम दिखा रहा है, थोड़ा स्विंग भी मिला है नो डाउट, इसको कन्वर्ट कैसे करें? जिनके पास रिजल्ट ओरिएंटेड पोजीशंस थी एक बार सेटल डाउन कर दें आज के सेशन में, या फिर कैरी भी कर सकते हैं, कल के लिए भी लेके जा सकते हैं सौदा? देखिए, रिस्क थोड़ा ज्यादा है, रफली 210-220 के यहाँ से एक टेक्निकल पुलबैक आया, 285 करंट मार्केट प्राइस। सामने जो रेजिस्टेंस बैठता है वो है 294-95 का, 300 पकड़ के चलिए, तो यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड अगर देखो तो मुझे लगता है बायर के पक्ष में नहीं है, तो मैं यहाँ पे लॉन्ग लिक्विडेशन की ही सलाह दूंगा। अगर आपको पर्टिकुलरली यूफ्लेक्स होल्ड ही करना है तो एटलीस्ट पार्शियल 50% प्रॉफिट टेकिंग यहाँ पे करिए, पार्शियल आप रख दीजिए विद अ स्टॉप लॉस ऑफ 275,
बट दिस इज अ पुल बैक रैली, यहाँ पे एग्जिट कर लीजिए जी। एक बार शारदा क्रॉप कैम को देख लेते हैं। अभी कुछ देर पहले रजत ने फाइनल बेट में उसका जिक्र किया था, स्टॉक दिन के ऊपरी स्तरों पर आ चुका है, यानी अगर आपने रजत के बोलने के बाद कोई भी पोजीशन इनिशिएट की होगी तो आपको फायदा पहुंचा होगा। 5.5% ऊपर 419 के लेवल पर ट्रेड करा है, लेकिन कुछ ट्रेड जो आप कल के लिए कैरी कर सकते हैं ये जान लेते हैं। पल्लवी से न्यूज रूम से मौजूद है हमारे साथ, बताइए पल्लवी कौन से ट्रेड्स है? शुक्रिया दीपाली। जो पहली BTST कॉल है वो है वे टू वेल्थ की तरफ से। आदित्य अग्रवाल मानते हैं कि HDFC में खरीदारी की जा सकती है, यहाँ पर टारगेट्स उन्होंने दिए हैं 1275 के साथ, एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना है 1235 का। इसके अलावा मारुति सुजुकी पर बुलिश है, BTST कॉल है, खरीदारी करके चल रहे 5040 के टारगेट्स के लिए, एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना होगा 4874 का। अगली दो कॉल से आशीष अंदानी की तरफ से ये खरीदारी करने की सलाह दे रहे हैं भारती एयरटेल में, यहाँ पर टारगेट है 340 का और स्टॉप लॉस 312 यानी 312 का रखना होगा। इसके अलावा HPCL यहाँ पर भी खरीदारी की जा सकती है, यहाँ पर टारगेट है 495 का, 475 का एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना होगा। इसके अलावा आखिरी दो BTST कॉल्स हैं वो है आशीष केलकर की तरफ से, खरीदारी की सलाह है BEL में, टारगेट है 1425 के, एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना है 1360 का। इसके अलावा आशीष मानते हैं कि जेट एवेज में खरीदारी की जा सकती है, टारगेट है 400 के, स्टॉप लॉस 380 का मेंटेन करना होगा। शुक्रिया पल्लवी, आपका तो कुछ ट्रेड्स बताए हैं जहां पर आप पोजीशंस कल के लिहाज से बना सकते हैं। जेट एवेज अगर आप देखेंगे तो अब जो मजबूती है स्टॉक में वो और स्ट्रेच हुई है, 7.5% ऊपर 398 के लेवल्स पर ये आ चुका है। लेकिन मिस्टर पंचोली, ये एविएशन स्टॉक्स हमने देखा था पिछले साल इसी दौरान अक्टूबर नवंबर दिसंबर, हम हर रोज़ इन स्टॉक्स की बात करते थे क्योंकि उड़ान ही ऐसी भर रहे थे। स्पाइस जेट जैसे शेयर्स 20-25 रुपए से चलते हुए 80-90 तक पहुंच चुके थे। अब वो जो चार्म था, जो इंटरेस्ट था, वो काफ़ी कम हुआ है इन स्टॉक्स में ट्रेडर्स का, इन्वेस्टर्स का। आज एक CLSE की रिपोर्ट भी आई थी जो स्पाइस जेट में 35 रुपए तक के वापस टारगेट्स की बात कर रही है। अभी आपको कोई वैल्यू नज़र आ रही है एविएशन में, कोई रुझान है आपका? जी डेफिनेटली, एक्चुअली एविएशन इफ क्रूड इज डाउन, माने जब कभी भी हम देखते हैं कि क्रूड नीचे होता है तो एविएशन डेफिनेटली ऊपर की तरफ उसका रुझान हम देखते हैं। दूसरी बात मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप किसी भी एयरपोर्ट पे चले जाइए, आपको वो रेलवे स्टेशन की फीलिंग आ जाएगी। माने वाकई जनता, हिंदुस्तान की जनता जो है वो फ्लाई करना सीख गई है अभी। तो एक तरफ आप इनकी कॉस्टिंग देखेंगे तो क्रूड ऑयल की वजह से इनकी कॉस्टिंग नीचे आ रही है, और दूसरी तरफ इनके जो फ्लाइट्स है, और वो भी अभी तो सीजन है, तो ये सीजन में तो इनके नंबर्स जो है दिसंबर इनके काफ़ी अच्छे आने की उम्मीद है मुझे। तो आई थिंक ये लेवल्स पे ये स्टॉक्स काफ़ी रिजनेबल लेवल पे मिल रहे हैं। यहाँ से और अगर ये 15-20% चल जाएंगे तो आई वोंट बी सरप्राइज्ड।